नमस्ते दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ टोसेक सिरप के बारे में। यह सिरप सूखी खांसी, गले की खराश को कम करती है, सर्दी जुकाम से होने वाली खांसी को कम करती है, एलर्जी के कारण होने वाली खांसी को कम करती है। इसमें कोडीन और ट्रिप्टोफैन पाया जाता है जो एक नशे का काम भी करता है, तो लोग इसका गलत इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको ये सिरप चाहिए तो डॉक्टर के पास जाकर प्रॉपर डिस्क्रिप्शन लिखवा कर किसी भी मेडिकल पे जाकर आप इसको ले सकते हैं। और इस सिरप का जब भी आप इस्तेमाल करें डॉक्टर की सलाह से ही करें। और वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे रवि मेडिसिन इन्फॉर्मेशन चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें।